दुनिया की सबसे छोटी बर्ड, बी हमिंग बर्ड। अब सोचिए अगर बर्ड्स भी ह्यूमंस जैसे इंटरैक्ट करने लग जाए। ईगल बी हमिंग बर्ड को देखे और बोले लुक एट यू, कितनी छोटी हो तुम। पीकॉक बोले अरे कम से कम मैं ब्यूटीफुल तो हूँ, लोग एडमायर तो करते हैं मुझे। और पिजन पिजन कह रहा है कि अरे तुम तो इतनी छोटी हो कि तुम्हें तो क्रो भी खा जाए। बी हमिंग बर्ड ने क्या किया? शी जस्ट स्माइल्ड एंड स्टार्टेड फ्लाइंग बैकवर्ड्स। उसने आंसर देना जरूरी नहीं समझा, उसने करके दिखाया जो और कोई इनमें से नहीं कर सकता। दैट्स हाउ एग्जैक्टली इट वर्क्स इन आवर वर्ल्ड। हम दूसरों से हमारी हाइट, हमारा स्किन टोन, हमारे मार्क्स, हमारा पैकेज सब कंपेयर करते हैं। हमें लगता है जितना ज्यादा फेयर, बिगर और लाउडर उतना बेटर। बट आपकी यूनिकनेस क्या है? जो आपकी यूनिकनेस है वो ही आपकी सुपर पावर है। यू डोंट नीड टू रोर लाइक अ लायन, बट यू कैन डू समथिंग दैट नोबडी एल्स कैन। जस्ट बिकॉज उनको आपकी सुपर पावर नहीं दिखती, इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पास पावर्स नहीं है। बी लाइक द हमिंग बर्ड, क्वाइटली यूनिक, साइलेंटली पावरफुल।